शेख चिल्ली मिट्टी के पॉट पे दूध लेके आता है और सोचता है, दूध को बेच के बकरियां खरीदूंगा, ज़मीन खरीद के खेती बाड़ी करूंगा, बहुत बड़ा कैटल फार्म खोलूंगा, बादशाह की लड़की से शादी करूंगा। बादशाह खुश होते हैं, मेरी शादी शहजादी से करा देता है। फिर इसको छींक आती है, गधा नीचे गिर जाता है, दूध सब गिर जाता है। आखिर में बहुत अफसोस होता है इसको, मेरा ख्वाब टूट